100, 1000, 10,000 या फिर 1 लाख, आखिर कितनी पेंटिंग्स बनाई होगी दुनिया के सबसे बड़े आर्टिस्ट ने? और कौन है वो आर्टिस्ट? मैंने सालों तक उन्हें ढूंढने की कोशिश की। कभी लियोनार्डो दा विंची का नाम पढ़ने को मिलता तो कभी सुनने को मिलता पाब्लो पिकासो के बारे में, और पेंटिंग्स के नाम पे मिलती कभी मोनालिसा तो कभी स्टारी नाइट्स। पर फिर मुझे समझ आया कि एक नाक, 2 आंखें, 2 कान और 1 पेयर लिप्स से एकदम अलग और बेहद सुंदर तकरीबन 800 करोड़ पेंटिंग बनाने वाले भगवान से बड़ा आर्टिस्ट और कौन हो सकता है? और आज की ये पेंटिंग दुनिया के सबसे बड़े